अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज इस वक्त मैं मौजूद हूँ शेरकिला गिज़र डिस्ट्रिक्ट में। और पीछे जो व्यू आपको नज़र आ रहा है ये जो है हमूचल लेक है, जो कि शेरकिला में हमूचल पर्टिकुलरली इस एरिया का नाम है शेरकिला में। तो इस लेक को भी हमूचल कहते हैं। मैं भी एक और नाम भी है, मैं सही तरीके से प्रोनाउंस नहीं कर सकती। और यहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो बहुत पीसफुल है, बहुत पुरफ़िज़ा माहौल है। ये एरिया टोटली अनएक्सप्लोर्ड तो नहीं है, बट ये कह सकते हैं कि इतनी जो है मूवमेंट यहाँ पे नहीं होती। बट आई हाईली रिकमेंड कि ये एरिया जो है बहुत ही बेहतरीन पोटेंशियल जो है टूरिस्ट पॉइंट है, जहाँ पे आप जो है टाइम स्पेंड करने अपनी फैमिली के साथ आप आ सकते हैं और सुकून बहुत ज़्यादा है। सो लेट मी शो यू कि कितना खूबसूरत है ये एरिया।